मकर संक्रांति का दिन, उड़द और चावल की खिचड़ी अचार के साथ, और साथ में है आरती दुबे वाइफ और अमानी दुबे। और अब मैं आपको दिखाता हूँ सामने का दृश्य। सामने है बहती हुई नामेरी नदी। अभी हम बहुत देर से यहीं पर थे और अब हम पेट पूजा करने के लिए वापस अपने पुष्पक विमान में आए हैं, है ना। ये देखिए दूर दूर तक लोग यहाँ पर अपनी अपनी गाड़ियों से आते हैं और इसी तरीके से एंजॉय करते हैं। पहाड़ भी शायद आपको थोड़े से दिख रहे होंगे, थोड़ा सा ब्लर है, ब्लर नहीं है, धुंध है, इसी वजह से। तो ये है आज का ब्लॉग, और छोटा ब्लॉग नहीं है, काफ़ी बड़ा ब्लॉग है। बहुत सारे हमने वीडियोस बनाए हैं नामेरी नदी के, आज आप देखिएगा उनको और शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। लाइए जल्दी लाइए। लाजवाब दिख रहा हूँ मैं, दिख गया। बाय बाय।